सोचा है एक दिन कि अपने सारे सपने पूरे कर लेंगे। वो जो ख्वाहिशें हैं उन ख्वाहिशों को भी पूरा करेंगे और जो हमारे अपने हैं उनके सपनों को भी पूरा करेंगे। लेकिन तब तक एक लंबी लड़ाई है और हम लड़ेंगे आखिरी दम तक, जब तक कि जिंदगी खुद ना कहे कि हाँ चैंपियन, जीत गए हो तुम। अरे आजकल के माहौल में जीना है ना सुलेमान, तो वास्तव में सांप बनकर ही जीना पड़ेगा। लड़का काम का है, मीटिंग फिक्स कर ले। आज लाखों में खेल रहा है, हमारे साथ काम करेगा तो करोड़ों में करेगा।